अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो व्यूवर्स, आज मैं अपने यूट्यूब चैनल पे डेस्कटॉप क्लिनिक पे एक और नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज मैं आपको मदरबोर्ड असेंबलिंग करके दिखाऊंगा कि मदरबोर्ड असेंबलिंग कैसे होती है, मदरबोर्ड फिट कैसे करते हैं। तो आज मैं आपको अपने कंप्यूटर को फिट करके दिखाऊँगा। ये है मेरा डेल का मदरबोर्ड, ये मेरी फिक्सिंग आ गई। अब मैं बोर्ड जो है इसके अंदर फिट करूँगा। ठीक है, पहले मुझे लगानी है रैम इसमें। मैंने इसमें रैम लगानी है। रैम एहतियात से लगाएगा रैम, ताकि हमारा बोर्ड ख़राब ना हो। अभी हमने रैम लगाई इस तरीके से। ये देखिए हमारा क्लिप बैठ गया है। इस पर मैंने यहाँ पे पहले मैंने पुश किया, फिर मैंने इसको यहाँ से पुश किया। ठीक है, ये हमारी रैम लग चुकी है। अब हमें मदरबोर्ड अंदर फिट करना है। तो मदरबोर्ड फिट करने से पहले हमें इसकी चरपाई की ज़रूरत होगी, जो हम जिस पर हीट सिंक लगाएंगे। ये चीज़ है वो इसकी चरपाई। ठीक है, अब हमने इसको बोर्ड के नीचे लगानी है इस तरीके से। ठीक है, ये आ गए हमारे चारों खाने। अब हमने इसको फिट किया। चारपाई हमारी निकल चुकी है। अब इसको हम दोबारा से चारपाई को फिट करते हैं उस पर। ये हमारी चारपाई सही बैठ जाए। चारपाई तुमने यहाँ फिट कर दिया। ठीक है, अब इसको हम पीछे लेके आ गए इस तरीके से। ये हमारा नट फंस रहा है। ठीक है, इसको हमने कोई टावर तो हमारा नहीं फंस रहा, चेक कर लेते हैं एक दफ़ा हम। नहीं, ठीक है, बिल्कुल ओके है। ठीक है, अब हमने सबसे पहले इसमें 2 नट लगाने हैं। एक हमने नट इसको यहाँ पे लगा दिया। एक हमने नट इसका यहाँ साइड पे लगा दिया। ठीक है, 2 नट हमारे हो चुके हैं। अब ये हमने यहाँ पे इसकी केबलें लगानी है। यहाँ केबल लगा दी हमने। अब इसके हमने ये पावर केबल ये हमें यहाँ लगानी है। ठीक है, अब हमने ये USB की पोर्ट लगानी है। अब जैसे हमने इस पर निशान देख लें, ये हमने यहाँ लगा दी। ठीक है, एक ये हमने यहाँ लगा दी। अब हम लगाएंगे इसकी हीट सिंक। अब इसमें हमने पेस्ट लगा दी है, ये ऑलरेडी लगा हुआ पेस्ट इसमें। अगर नहीं लगा हो तो आपने पेस्ट लगाना है। तो इसको हमने ये तार यहाँ पे आएगा। ठीक है, इसको हमने यहाँ से बिठाया। अब हमें चाहिए माइनस स्टार की। ठीक है, अब ये हमने इसको यहाँ से हल्का टाइट किया। यहाँ से हमने इसको हल्का टाइट किया। यहाँ से भी इसको हमने हल्का टाइट किया। फिर यहाँ से भी हमने इसको हल्का टाइट किया। अब हम फुल टाइट करेंगे यहाँ से, फिर यहाँ से, फिर यहाँ से, फिर हमने यहाँ से टाइट करना है। ठीक है, फुल टाइट हो चुके हमारे चारों नट। चेक कर लेते हैं। एक रह गया ये भी रह गया। ठीक है, हमारी टाइट हो चुके हैं नट सारे। हीट सिंक भी लग चुकी है हमारी, बोर्ड भी लग चुका है हमारे। अब हमने वाइड केबल लगानी है। वाइड केबल हमने इसको इस तरीके से लगानी है। ठीक है,
और एक केबल हमें लगानी है ये इसकी पावर की। अब ये देख लें पावर, ठीक है। अब नीचे देख लेते हैं, ये लगी है हमारी केबल इस तरीके से यूँ, ये हमारी लग चुकी है केबल। अब हमें क्या लगाना है, अब हमें लगाना है ये वाला फ़ैन। ये फ़ैन, इसकी भी हमें केबलिंग करनी है। ये इसको हमने यहाँ लगा दिया। अगर ये हम फ़ैन नहीं लगाएंगे तो ये हमारा एरर देता रहेगा। ये फ़ैन लगाना लाजमी है वहाँ। ये हमने इसका पावर का स्विच लगाया, इसको हमने इसको भी लगा दिया। अब हमारा रह गया CD-ROM और रह गई हमारी हार्ड ड्राइव, ठीक है। ये दो हमारे लग चुकी हैं केबलें। अब हम लगाएंगे इसमें कीबोर्ड माउस। हमने इसकी केबलिंग करी, इसमें पावर लगाई। अब हम इसको ऑन करेंगे पीसी को, इसको चेक करेंगे। अब ये हमसे फ़ैन लगाना है इसको। तो ये फ़ैन चली गया। अभी देखिए हमारा सिस्टम ऑन हो चुका है। अब ये कंप्यूटर पे डिस्प्ले हमारा आ चुका है।